इसमें किक स्प्रिंग टूट चुकी है अंदर से। इसमें हम लगाएंगे बुलेट की स्प्रिंग, देसी जुगाड़। चलो कंप्लीट कर रहे हैं तब तक आप लोग सपोर्ट करिए। अब ये हमारा कंप्लीट हो जा रहा है, पर आप लोग सपोर्ट कर रहे हो कि नहीं ये तो नहीं जानकारी हो रही। जानवर था